ये ग्लैमर गाड़ी है, इसकी सर्विस होनी है और इसका चैन सेट भी डालना है इसका। अभी देखें आप, चैन ग्लैमर बाइक है, ऑयलिंग सर्विसिंग प्लस चैन सेट। पेट्रोल से पूरा इंजन को फ्रेश करना है। ये सारा कचरा जो भी हो इंजन का सब बाहर निकल जाएगा। ये देखिए, ये सारा कचरा इंजन के अंदर, इंजन फ्लैश हो गया। ये रियर व्हील खुलते हैं चढ़ के लिए, कब देख रहे कैसे बेटा पूरे खत्म वाली। ये देखो दांतें पूरे खत्म है इसके रियर व्हील के पकड़ के। ये हीरो का जन्म जनसेट पड़ रहा है इसके अंदर। ये रहा हीरो का मार्कर।